BMW 316 आई है। इसके अंदर अभी अंडर कैपेसिटी बैटरी लगी हुई है जो कि 55 AH है। ये हम लोग इसका बैटरी टेस्ट करेंगे, आया ये बैटरी ठीक है या नहीं। इसकी रेटिंग हम लोग देखते हैं। इसके 480 AN सेट है। तो इस तरह ही SLI स्टार्टिंग लाइट इग्निशन बैटरी है। तो हम EN पे शिफ्ट करते हैं। बैट सेल रिप्लेस कर दे रही है, इस वजह से हम लोग इसके अंदर नई बैटरी इंस्टॉल करेंगे जो कि 85 AH की होगी। उसमें हमने AC टर्बो की बैटरी सेट की है 185 रखते हैं और मैंने सुनी है। ठीक है, ठीक है। ठीक है, बैठ गया, बेहतरीन बैठ गया। ये 7 लग गया सर। इसको टाइट कर नहीं, DSR लगाए ना वैसे। बोलना है हम इसका सिस्टम टेस्ट करने लगे। स्टार्ट करेंगे। टेकिंग बोर्ड्स हमारे पास नॉर्मल आ रहे हैं। लोड्स ऑफ पे ट्रिपल डिटेक्टेड नॉर्मल है। ऑल्टरनेटर आइडल बोर्ड्स नॉर्मल आ रहे हैं। एसी और लाइट्स ऑन करें। ऑन पे ऑल्टरनेटर आइडल बोर्ड नॉर्मल आ रहे हैं। हो गया सर वेस्ट हो गया। चार्जिंग बोर्ड भी नॉर्मल आ रहे हैं और बैटरी जो है ऑल्टरनेटर के साथ